सो गाइस मैंने रिसेंटली परचेस किया है इन्फिनिक्स की तरफ से लॉन्च हुआ ये इन्फिनिक्स नोट 30 5G वाला स्मार्टफोन। और ये जो स्मार्टफोन है गाइस ये 15,000 रुपये का बेस्ट इन्फिनिक्स का 5G स्मार्टफोन है जिसमें आपको 45 वाट का चार्जर मिलता है। और यहाँ पर अगर आप इस स्मार्टफोन को जो अनबॉक्स करते हो तो इसमें आपको कई सारी एक्सेसरीज देखने को मिलती है। साथ ही साथ इस स्मार्टफोन में आपको यहाँ पर 2K वीडियो का रिकॉर्डिंग देखने को मिलता है और यहाँ पर आप स्लो मोशन वीडियोस इजीली रिकॉर्ड कर सकते हो, शॉर्ट वीडियोस इसके अंदर आप इजीली रिकॉर्ड कर सकते हो। ये एंड्रॉइड 13 यानी कि एंड्रॉइड के लेटेस्ट वर्जन वाले स्मार्टफोन्स में आता है एंड्रॉइड 30 के साथ में। तो अगर आप एक बेस्ट बजट 5G स्मार्टफोन अगर आप देख रहे हो 15,000 के रेंज में इन्फिनिक्स का, तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफी ज्यादा बेस्ट है। तो ऐसे और वीडियोस के लिए आप यहाँ चैनल को सब्सक्राइब